इस चैन में साउंड आ रहा है, वो भी एक कट कट का गड़गड़ाहट का साउंड। तो फ्रेंड्स देखिए, मेरे पास TVS कंपनी का स्टार सिटी प्लस न्यू मॉडल BS6FI वाली वेरिएंट बाइक है, और यहाँ पे लिखा हुआ आप देख रहे हैं ETFI प्रोग्रामिंग। अब इस बाइक का बात करें तो ब्रांड न्यू, बिल्कुल ब्रांड न्यू बाइक है। इसका इग्निशन ऑन करके आपको फ्रंट डिस्प्ले पे इसका किलोमीटर दिखला रहे हैं। देखिए यहाँ बाइक टोटल 601 किलोमीटर चला हुआ है, यानी बाइक अभी फर्स्ट सर्विस होकर के आया है। थोड़ा हम इस क्लाइंट से भी बात करवाएंगे बाइक सर्विस के बाद इस बाइक में प्रॉब्लम क्या आ गया। अभी हम सबसे पहले जब इस बाइक का कंप्लेन आया मेरे पास, उसके बाद इस बाइक को हम टेस्ट ड्राइव लिए। टेस्ट ड्राइव लेने के बाद इस बाइक में चेन से नॉइज आ रहा है। जब ये बाइक ड्राइव होता है चेन से कट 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 का साउंड आता है, वो भी जब से इस बाइक का सर्विस हुआ है उसी टाइम से आवाज़ आ रहा है। इसके लिए सबसे पहले तो हम बाइक का फ्रंट स्पॉकेट कवर ओपन करके चेकअप करेंगे बाइक से चेन से किस तरह से साउंड आ रहा है, चेन नॉइज किस तरह से आ रहा है। इससे पहले आप हम थोड़ा क्लाइंट से बात करवा रहे हैं। देखिए यही है बाइक का क्लाइंट, थोड़ा जरा देखिए, यही है बाइक का ऑनर है, बाइक का कस्टमर है, और यही भाई साहब इस बाइक का ऑनर है जो हमारा कस्टमर है इस बाइक का। तो आपके बाइक में कब से चैन से साउंड आ रहा है, थोड़ा आप बतलाइएगा, क्योंकि अभी बाइक जो है आपका ब्रांड न्यू बाइक है। थोड़ा बोलिए आपके साउंड कब से आ रहा है, थोड़ा बोलिए। जब से सर्विस कराया उसी टाइम से, जब से सर्विस करवाए तब से साउंड आ रहा है आपके बाइक में? उससे पहले भी साउंड आता था? नहीं। सर्विस सेंटर पे दोबारा आप कंप्लेन किए जी? क्या बोला वहाँ पे? वो कर दिया सर्विस, वो वाला चैन वाला बोला हो जाएगा, तो नहीं हुआ। फिर से दोबारा आप कंप्लेन किया तो फिर से ठीक किया? हाँ। उसके बाद नहीं ठीक हुआ? नहीं ठीक हुआ। देखिए एक कस्टमर अभी फर्स्ट टाइम कैमरा पाए तो इनको बोलने में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। देखिए इस कस्टमर का कहना है कि दोबारा भी कंप्लेन लेकर गए सर्विस सेंटर पे, बोला कि कुछ देर चलने के बाद ऑटोमेटिक साउंड रिमूव हो जाएगा। लेकिन अब ये ब्रांड न्यू बाइक है, तो आप ही लोग बतलाइए कि ब्रांड न्यू बाइक में 600 किलोमीटर पे चेन से साउंड अगर आ गया तो क्या रिमूव नहीं होगा? हो सकता है उस टाइम नया बाइक में भी चेन लॉक खराब हो सकता है या फ्रंट स्पॉकेट खराब हो सकता है। ऐसा नहीं कि जो कंपनी से लग कर वो खराब नहीं होगा, नया बाइक में भी पार्ट खराब हो सकता है। चलिए आपको हम फटाफट से फ्रंट स्पॉकेट कवर को ओपन करके देखते हैं कि इस बाइक में फ्रंट स्पॉकेट खराब है या फिर चेन लॉक खराब है। तो वीडियो में आप लोग एंड तक बने रहिएगा। इससे पहले अगर हमारे चैनल पर नहीं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड्स चलिए 8 mm का 3 इंच लेकर के हम फ्रंट स्पॉकेट कवर के यहाँ से ओपन कर लेते हैं फटाफट से। इस तरह से फटाफट से आपको ओपन कर लेना है। चलिए हम फटाफट से यहाँ से ओपन कर लेते हैं, हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए आपके सामने में इसको हम ओपन किए हैं। यहाँ पर देखिए फ्रंट स्पॉकेट के पास, फ्रंट स्पॉकेट में एक बूंद भी इंजन ऑयल का यूज नहीं किया गया है। कैसे नहीं, चेन से कट कट का साउंड आएगा, चेन नॉइज आएगा। थोड़ा आपको व्हील को रन कीजिए, निटोल कर व्हील को रन कीजिए, थोड़ा आगे की तरफ रन कीजिए कस के। अच्छा छोड़िए। देखिए अभी चेन से एक नॉइज आ रहा है, चेन साउंड आ रहा है। यहाँ पे देखिए चेन एडजस्टिंग प्रॉपर से है, चेन ज़्यादा टाइट भी नहीं है, लेकिन इसमें जो साउंड आ रहा है वो सिर्फ और सिर्फ फ्रंट स्पॉकेट सूखा होने के प्रॉब्लम से इस चेन में साउंड आ रहा है, वो भी एक कट कट का गड़गड़ाहट का साउंड आ रहा है। बाकी चेन के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे मुझे तो लगा कि बाइक का चेन लॉक खराब होगा, फ्रंट स्पॉकेट में इंजन ऑयल दिया होगा, लेकिन इसको हम जैसे ही इस कवर को ओपन किया तो ये स्पॉकेट ही सूखा पड़ रहा है, बिल्कुल ड्राई है, तो कैसे नहीं साउंड आएगा। तो अभी इस बाइक का चेन लॉक जो है, चेन लिंक प्रॉपर सही है। अभी सिर्फ और सिर्फ इस बाइक में हम यहाँ पे थोड़ा सा नया वाला इंजन ऑयल डाल देंगे, 100% चेन नॉइज रिमूव हो जाएगा। अगर बाइक तो अभी 600 किलोमीटर मात्र चला, ज़्यादा चला नहीं है। ये सब सर्विस सेंटर वाले की लापरवाही है, मेरा लापरवाही नहीं है। और सर्विस सेंटर वाले क्या बोलेगा, मैकेनिक का लापरवाही है। जो सर्विस सेंटर पर सर्विस करवाने के बाद एक छोटा काम छोड़ दिया है, इसके प्रॉब्लम से कस्टमर को काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। कौन सर्विस सेंटर से बाइक सर्विस होकर आया है नहीं आया है, ये हम आपको बिल्कुल नहीं बतलाएंगे। अभी देखिए यहाँ पे इस स्कूपी के अंदर हमने बिल्कुल ब्रांड न्यू इंजन ऑयल भर रखे हैं। थोड़ा व्हील को रन करने के बाद इसके ऊपर इस तरह थोड़ा इंजन ऑयल डाल देखिए, जैसे इंजन ऑयल डाले चेन नॉइज रिमूव हो गया। एक बार हम कस के व्हील को रन कर देते हैं। देखिए कस के व्हील को रन करके एक बार फर्स्ट गियर डाल देना हल्का सा। अब देखिए पहले साउंड आ रहा था, अब बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा। आप देख लिए, लाइव प्रूफ आपको बतला रहा है, बिल्कुल अब चेन से साउंड नहीं, चेन नॉइज नहीं आ रहा है। अब उसके बाद इसके अंदर थोड़ा गियर
अब इसके बाद इसके अंदर थोड़ा नया वाला ग्रीस डालना है। देखिए अब ये ग्रीस है, थोड़ा हम इसके अंदर इस तरह से ग्रीस डाल देते हैं। चैन में ग्रीस का यूज बिल्कुल नहीं करना चाहे तो आप चैन में गियर ऑयल डाल सकते हैं, या नहीं तो फिर आप चैन ल्यूब कर सकते हैं, या फिर चाहे तो आप नया वाला इंजन ऑयल डाल सकते हैं, लेकिन चैन में ग्रीस का यूज बिल्कुल नहीं करना है। अब हम स्पॉकेट के अंदर डाल दिए। तो फ्रेंड देखिए फ्रंट स्पॉकेट में सिर्फ और सिर्फ इतना ही काम था। स्पॉकेट कवर को ओपन करने के बाद इसमें नया इंजन ऑयल डाल दिया, उसके बाद थोड़ा ग्रीस डाल दिए हैं। यहाँ पे देखिए पोजीशन प्रॉपर अच्छा से क्लीन है, क्योंकि सर्विस सेंटर पर तो इसको प्रॉपर अच्छा से क्लीन कर दिया है। छोटा सा प्रॉब्लम के चलते दोबारा मैकेनिक के पास आना पड़ा। अब चलिए हम इस कैप को प्रॉपर सेटिंग कर लेते हैं। इसी तरह से लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, वेलकम।